हेलो फ्रेंड्स, टुडे विल फिनिश आवर सेकेंड चैप्टर दैट इज़ द इन दैट वी स्टडीड द वेरियस फॉर्म ऑफ बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन. फर्स्ट वी स्टडीड अबाउट द सोल ट्रेडिंग सेंटर, देन वी स्टडीड अबाउट द पार्टनरशिप फॉर्म, देन वी स्टडीड अबाउट द जॉइंट स्टॉक कंपनी. लाइक जस्ट लुक हैव एट द फीचर्स ऑफ जॉइंट स्टॉक कंपनी, दैट इज वॉलंटरी एसोसिएशन, नंबर ऑफ मेंबर्स, आर्टिफिशियल पर्सन, सेपरेट लीगल स्टेटस, perpetual succession, compulsory registration, limited liability, common sale, professional management, transfer of share. Now we'll have a look at the comparative study. We studied the various form of business organization. In first chapter we studied about the cooperative society. In second chapter we studied about the sole trading concern, partnership firm, joint stock company. Now we will have a comparative study of this. See, first is the meaning. In sole trading concern, the business owned, controlled and managed by one person is known as sole trading concern. Sole trading concern mein kya hai? The business is owned and controlled by the one person. What about in partnership firm? The business owned and managed by two or more person jointly is known as partnership firm. पार्टनरशिप फर्म में द बिजनेस इज ओन्ड एंड मैनेज बाय टू और मोर पर्सन. नाउ जॉइंट स्टॉक कंपनी, जॉइंट स्टॉक कंपनी इज एन इनकॉर्पोरेटेड वॉलंटरी एसोसिएशन क्रिएटेड बाय लॉ, हैविंग एन इंडिपेंडेंट लीगल स्टेटस, ओन्ड बाय शेयर होल्डर एंड मैनेज्ड बाय डायरेक्टर. नाउ जॉइंट स्टॉक कंपनी क्या है? इट इज़ एन वॉलंटरी एसोसिएशन, इट इज़ क्रिएटेड बाय लॉ एंड इट हैज एन इंडिपेंडेंस लीगल स्टेटस, इट इज़ ओन्ड एंड मैनेज्ड बाय द डायरेक्टर्स. Now cooperative society, the organization formed voluntarily by persons of weaker section of the society for their economic development on principle of equality is known as cooperative society. Cooperative society kya hai? It is an organization formed. It is for the weaker section of the society, they come together and they form an organization for the economic development and is based on the equality. It is known as the cooperative society. Then objective, sole trading concern mein, the main object of sole trading concern is earn profit, partnership also earn profit, and joint stock company mein, the main objective of joint stock company is also to earn profit. But in cooperative society, the main objective of cooperative society is not to earn profit but to provide service to members. Then number of members, sole trading concern minimum and maximum one member, in partnership minimum two member and maximum 50 partner, in joint stock company, in privately if it is a private joint stock company, there are minimum two member and maximum 200, but if it is a public limited company, that should be minimum 7 and maximum there is no limit to it. In cooperative society, minimum 10 members and maximum no limit. Registration Act. For sole trading concern, there is no specific act. Like sole trading concern को आपको किधर registration करने की ज़रूरत नहीं है. What you need is the permission of the local government. In partnership, partnership firm are registered under the Indian Partnership Act 1932. See, Partnership Act is, it is registered under the Indian Partnership Act 1932. Joint stock company, in joint stock companies are registered under the Indian Companies Act 2013. Then cooperative society, cooperative societies are registered under the Cooperative Society Act 1913. Liability, in sole trading concern, liability of sole trader is unlimited. Yahan pe sole trading ke liye liability why it is said unlimited? Because अगर सोल ट्रेडिंग को लाइक अकेला बिजनेस चला रहा है, उसको फाइनेंस कम पड़ रहा है या कैपिटल कम पड़ रहा है, ही कैन बाय इट, लाइक वो किसी से लोन लेके ले सकता है, ही कैन बाय लोन फ्रॉम हिज फ्रेंड रिलेटिव्स और एल्स ही कैन सेल हिज पर्सनल प्रॉपर्टी, तो इसके लिए उसकी लाइबिलिटी क्या हो जाती है? अनलिमिटेड हो जाती है. इन पार्टनरशिप फर्म, लाइबिलिटी ऑफ द पार्टनर इज अनलिमिटेड जॉइंट एंड सेवरल. इन पार्टनरशिप फर्म में क्या है? लाइबिलिटी ऑफ पार्टनर क्या है? अनलिमिटेड है.
जॉइंट एंड सेवरल रहती है, लाइक पार्ट यहाँ पे भी अनलिमिटेड है, बट ये जॉइंट में होता है ना, अगर बहुत ज़्यादा लॉस हुआ तो आप आपका पार्टनर का कोई प्रॉपर्टी भी बेच सकते हो, बट वो जितने पार्टनर रहेंगे उन सब के ऊपर आएगा उसका। देन इन जॉइंट स्टॉक कंपनी, इन जॉइंट स्टॉक कंपनी लाइबिलिटी ऑफ शेयर होल्डर्स इज लिमिटेड। जॉइंट स्टॉक कंपनी में क्या है, लाइबिलिटी ऑफ द शेयर होल्डर इज लिमिटेड, राइट। जो भी रहेगा यहाँ पे आपकी पर्सनल प्रॉपर्टी नहीं यूज़ करते हैं, यहाँ पे वी आर जितना आपका फेस वैल्यू है शेयर्स का उतना ही आपको प्रॉफिट एंड लॉस में हिस्सा मिलेगा, बाकी रेस्ट ऑफ द एवरीथिंग इज डन इन द नेम ऑफ द कंपनी। एज वी हैव सीन कि जॉइंट स्टॉक कंपनी इज अ लीगल एंटिटी, इट इज़ एन आर्टिफिशियल पर्सन। इन कॉपरेटिव सोसाइटी द लाइबिलिटी ऑफ द मेम्बर्स इज लिमिटेड। सी कॉपरेटिव सोसाइटी में लिमिटेड क्यों बोला है, क्योंकि यहाँ पे कौन लोग आ रहे हैं, दोज हु आर वीकर सेक्शन, लाइक जो इकोनॉमिकली वीक है वो सब लोग साथ में आते हैं एंड दे फॉर्म अ कॉपरेटिव सोसाइटी। सो यहाँ पे लाइबिलिटी क्या है मेंबर्स की, एकदम लिमिटेड हो जाती है। दैट्स व्हाई इट इज सेड इन कॉपरेटिव सोसाइटी द लाइबिलिटी ऑफ मेंबर्स इज लिमिटेड। नेक्स्ट इज मैनेजमेंट, द सोल ट्रेडिंग कंसर्न इज मैनेज बाय सोल ट्रेडर अलोन। यस वी हैव सीन दैट ये जो सोल ट्रेडिंग कंसर्न है इट इज़ मैनेज बाय सोल ट्रेडर अलोन। द पार्टनरशिप बिजनेस इज जॉइंटली मैनेज बाय पार्टनर। पार्टनरशिप क्या है, इट इज़ मैनेज बाय पार्टनर, देर शुड बी मिनिमम इन पार्टनरशिप फर्म देर शुड बी मिनिमम टू पार्टनर्स, राइट। इन जॉइंट स्टॉक कंपनी इज़ मैनेज बाय बोर्ड ऑफ डायरेक्टर। जॉइंट स्टॉक कंपनी कौन मैनेज करता है, इट इज़ मैनेज बाय बोर्ड ऑफ डायरेक्टर। कॉपरेटिव सोसाइटी इज मैनेज बाय मैनेजिंग कमेटी। सी मैनेजिंग कमेटी रहती है, कॉपरेटिव सोसाइटी इज मैनेज बाय अ मैनेजिंग कमेटी। कैपिटल, सोल ट्रेडर अलोन कॉन्ट्रीब्यूट्स कैपिटल इन सोल ट्रेडिंग कंसर्न, देयरफॉर कैपिटल इज लिमिटेड। सी कैपिटल क्या है, जो भी कैपिटल है सोल ट्रेडर का उसको अकेले को लाना है ना, तो कैपिटल को क्या है एक लिमिटेशन आ जाते हैं, राइट। मैं कितना खुद का प्रॉपर्टी बेचूंगी, मैं अकेले कितना कैपिटल रेस कर पाऊंगी, इट ऑल डिपेंड्स अपॉन मी, सो द कैपिटल इज लिमिटेड। इन पार्टनरशिप फर्म कैपिटल इज कॉन्ट्रीब्यूटेड बाय पार्टनर, हेंस कैपिटल इज मोर। यहाँ पे कैपिटल का पार्टनरशिप फर्म में कैपिटल कहाँ से आता है, द कैपिटल कम्स फ्रॉम वन मोर देन टू पार्टनर, इसलिए क्या पे यहाँ पे कैपिटल ज़्यादा रहता है। जॉइंट स्टॉक कंपनी, इन जॉइंट स्टॉक कंपनी एज देर आर लार्ज नंबर ऑफ मेंबर्स हेंस ह्यूज कैपिटल इज रेस्ड। सी जॉइंट स्टॉक कंपनी में क्या है, वी हैव सीन कितने मेंबर्स रहते हैं, इफ इट इज अ प्राइवेट लिमिटेड देन देर शुड बी अ प्राइवेट लिमिटेड है तो मिनिमम 7 रहने चाहिए एंड मैक्सिमम 9 लिमिट है। वही अगर पब्लिक लिमिटेड कंपनी है तो उसको तो कोई लिमिट है ही, तो कितना कैपिटल, लाइक जितने ज़्यादा शेयर होल्डर रहेंगे उतना ज़्यादा कैपिटल रहेगा जॉइंट स्टॉक कंपनी में। सो यहाँ पे क्या है, कैपिटल इज ह्यूज, जो कैपिटल रेज होता है वो बहुत ज़्यादा होता है। द कॉपरेटिव सोसाइटी इज फॉर्म्ड बाय वीकर सेक्शन ऑफ द सोसाइटी, सो कैपिटल इज लेस देन जॉइंट स्टॉक कंपनी। यहाँ पे कॉपरेटिव सोसाइटी में क्या है, कैपिटल कहाँ से आता है, इट इज़ फॉर्म्ड बाय द वीकर सेक्शन ऑफ द सोसाइटी, तो कैपिटल क्या है यहाँ पे बहुत कम रहता है। वी हैव सीन ना कॉपरेटिव सोसाइटी में, और कॉपरेटिव सोसाइटी में पैसा कहाँ सा है, ओनली बाय द एनुअल सब्सक्रिप्शन, लाइक आपको मेंबर बनना है तो यू आर सपोज टू पे सर्टन अमाउंट, वो जो अमाउंट पे करते हो वही उनका कैपिटल बनता है जॉइन कॉपरेटिव सोसाइटी का, फिर रेस्ट अगर कोई डोनेशन दे कुछ दे दे तो फिर कुछ कैपिटल उनके पास रेज होता है, अदरवाइज द कैपिटल इज वेरी लेस और वेरी लिमिटेड, या फिर तीनों के कंपेयर में सबसे कम पैसा, सबसे कम कैपिटल इज विद द कॉपरेटिव सोसाइटी, देन द सोल ट्रेडिंग, देन कम्स द पार्टनरशिप एंड देन कम्स द जॉइंट स्टॉक कंपनी। फॉर्मेशन, अब ये सोल ट्रेडिंग क्या है, इट इज़ वेरी इजी टू फॉर्म द सोल ट्रेडिंग कंसर्न। द फॉर्मेशन ऑफ द सोल ट्रेडिंग कंसर्न इज़ वेरी इजी, एज वी हैव सीन ओनली आपको परमिशन, लोकल गवर्नमेंट का परमिशन लगता है और सर्टन रूल्स है, लॉज है जो अपने
इंडियन गवर्नमेंट ने लिखे हैं वो आपको फॉलो करने, एंड दोज आर वेरी सिंपल एंड बेसिक रूल, दैट्स इट। और आप सोल ट्रेडिंग कंसर्न चालू कर सकते हो। फॉर फॉर्मेशन ऑफ पार्टनरशिप, पार्टनरशिप फर्म इज फॉर्म्ड बाय एन एग्रीमेंट बिटवीन टू और मोर पर्सन। पार्टनरशिप कैसा बनता है? इट शुड बी एग्रीमेंट बिटवीन टू और मोर पर्सन। जब अपन पार्टनरशिप बोलते हैं तो बेर मिनिमम 2% तो चाहिए ना, राइट? सो पार्टनरशिप इज फॉर्म विथ एन एग्रीमेंट, प्रॉपर एग्रीमेंट से पार्टनरशिप बनता है। उस एग्रीमेंट में सब लिखा हुआ रहता है, लाइक आपको कितना प्रॉफिट है, कितना लॉस मिल, अगर आप इतना इन्वेस्टमेंट कर रहे हो तो आपको इतना प्रॉफिट मिलेगा, इफ लॉस कम्स इन द बिजनेस तो आपको इतना लॉस होगा, एवरीथिंग इज रिटन क्लियरली इन द एग्रीमेंट। सो पार्टनरशिप इज फॉर्म बाय एन एग्रीमेंट बिटवीन टू और मोर पर्सन। जॉइंट स्टॉक कंपनी, फॉर्मेशन ऑफ जॉइंट स्टॉक कंपनी इज डिफिकल्ट, क्लोजली एंड टाइम कंज्यूमिंग। अब जॉइंट स्टॉक कंपनी को क्या है, द फॉर्मेशन ऑफ जॉइंट स्टॉक कंपनी इज वेरी डिफिकल्ट, कॉस्टली एंड टाइम कंज्यूमिंग। क्यों? क्योंकि जॉइंट स्टॉक कंपनी को क्या बोला है अपन ने, वी सेड कि वो जॉइंट स्टॉक कंपनी इज आर्टिफिशियल पर्सन, राइट? आर्टिफिशियल पर्सन क्यों बोला है, क्योंकि सी इफ इज इफ इट हैव बीन अ नेचुरल पर्सन, नेचुरल पर्सन में क्या है, फीलिंग्स रहती है, राइट? इट बिलोंग्स टू सर्टन कास्ट एंड ऑल, सब उसका खुद का रहता है, प्रॉपर्टी रहती है, सब रहती है। उसी तरह जॉइंट स्टॉक कंपनी को आर्टिफिशियल इसलिए बोला है क्योंकि जो भी ट्रांजैक्शन होते हैं इट इज़ इन द नेम ऑफ द कंपनी, एग्रीमेंट हो, कोई भी प्रॉपर्टी खरीदना है, इट इज़ इन द नेम ऑफ द कंपनी। इनफैक्ट कंपनी का, जॉइंट स्टॉक कंपनी का खुद का सील भी हो सकता है, सील भी रहता है, एंड दैट सील एक्ट एज अ सिग्नेचर ऑफ द कंपनी। सो ये जॉइंट स्टॉक कंपनी क्या है, प्रॉपर रजिस्टर होनी चाहिए, राइट? जितने ज़्यादा शेयर्स लोग उस कंपनी के खरीदेंगे उतना ज़्यादा कैपिटल उनके पास आता है। तो जब तक लोग शेयर्स नहीं खरीदते तब तक कैपिटल रेज नहीं होता और तब तक कंपनी फॉर्मेशन प्रॉपरली नहीं होती। सो फॉर्मेशन ऑफ जॉइंट स्टॉक कंपनी इज डिफिकल्ट, कॉस्टली एंड टाइम कंज्यूमिंग। ना कॉपरेटिव सोसाइटी, फॉर्मेशन ऑफ कॉपरेटिव सोसाइटी इज ईजी। कॉपरेटिव सोसाइटी एकदम ईजी है ना, रजिस्टर हो नहीं हो डजेंट मैटर। देन बिजनेस सीक्रेसी, एज सोल ट्रेडर नोज द सीक्रेट ऑफ द बिजनेस, सो मैक्सिमम बिजनेस सीक्रेसी इज मेंटेन्ड। अब जो सोल ट्रेडर है उसको अपना सीक्रेसी ऑफ द बिजनेस पसंद मालूम रहता है, सो मैक्सिमम सीक्रेसी इज मेंटेन्ड। तो सारी चीज़ें क्या रहती है, सीक्रेट रहती है, उसको सब मालूम रहता है। इन पार्टनरशिप फर्म सीक्रेसी शेड अमंग ऑल द पार्टनर्स, सो लेस सीक्रेसी इज मेंटेन्ड। पार्टनरशिप में क्या है, जो भी सीक्रेट है वो अपन सब पार्टनर को डिस्कस करते हैं, सब पार्टनर को बोलते हैं, तो जो भी सीक्रेसी रहती है वो सब पार्टनर्स के बीच ही रहती है, राइट? अपार्ट फ्रॉम पार्टनर नो वन नोज, बट जितने पार्टनर हैं उतने उन सबको सीक्रेसी मालूम रहती है। इन जॉइंट स्टॉक कंपनी एंड अकाउंट्स हैव टू बी पब्लिश्ड, बिजनेस सीक्रेसी कैन नॉट बी मेंटेन्ड। अब जॉइंट स्टॉक कंपनी में क्या है, आप बिजनेस सीक्रेसी कुछ भी नहीं मेंटेन कर सकते। आपको आपका पूरा फाइनेंशियल अकाउंट क्या है, यू आर सपोज टू पब्लिश इन सम न्यूज़पेपर और सम बिजनेस मैगजीन। सो यहाँ पे बिजनेस सीक्रेसी कुछ नहीं रहती जॉइंट स्टॉक कंपनी में। इन कॉपरेटिव सोसाइटी इट इज़ नॉट पॉसिबल टू मेंटेन सीक्रेसी एज एनुअल अकाउंट आर टू बी पब्लिश्ड। सेम थिंग इज विद द कॉपरेटिव सोसाइटी, कॉपरेटिव सोसाइटी में भी बिजनेस सीक्रेसी नहीं मेंटेन कर सकते क्योंकि एनुअल अकाउंट अपने को पब्लिश करना पड़ता है। प्रॉफिट एंड लॉस, द सोल ट्रेडर अलोन एन्जॉयज ऑल द प्रॉफिट एंड सफर्स द लॉस ऑफ द बिजनेस। अब जो सोल ट्रेडर है वो अकेला अपना प्रॉफिट एंड लॉस देखता है, लाइक प्रॉफिट होता है तो उसको अकेले को होता है और लॉस भी होता है तो वो अकेला ही बेयर करता है। इन पार्टनरशिप फर्म क्या होता है, ऑल द प्रॉफिट एंड लॉस ऑफ द बिजनेस एज पर द टर्म मेंशन्ड इन द एग्रीमेंट। इट इज डन एज पर द एग्रीमेंट। इन पार्टनरशिप फॉर्म में क्या होता है, जो आपने पार्टनरशिप डीड बनाई रहती है उसके हिसाब से प्रॉफिट एंड लॉस शेयर होता है। प्रॉफिट्स आर डिस्ट्रीब्यूटेड अमंग शेयर होल्डर्स इन द फॉर्म ऑफ डिविडेंड विच इज डिक्लेयर्ड इन एनुअल जनरल मीटिंग। जॉइंट स्टॉक कंपनी में क्या है, जो भी प्रॉफिट्स हैं वो सब डिस्ट्रीब्यूट होता है शेयर होल्डर्स के बीच में इन द फॉर्म ऑफ डिविडेंड।
और जो डिविडेंड इट इज डिक्लेयर्ड इन द एनुअल जनरल मीटिंग. प्रॉफिट्स आर डिस्ट्रीब्यूटेड इन द फॉर्म ऑफ डिवाइडेड अमंग द मेंबर आफ्टर मेकिंग प्रोविजन फॉर जनरल रिजर्व. अब प्रॉफिट इन कोऑपरेटिव सोसाइटी में क्या होता है, प्रॉफिट क्या होता है, ये सब में इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होता है. कब? सब मेंबर्स में इक्वली डिस्ट्रीब्यूट, जब अपन सर्टन रिजर्व्स वगैरह भी सब रख देते हैं, उसके बाद जो रहता है वो सब मेंबर्स में इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होता है. नाउ डिसोल्यूशन, व्हेन सोल ट्रेडर डाइज बिकम्स अनसाउंड और इनसॉल्वेंट द सोल ट्रेडिंग बिजनेस इज डिसॉल्व्ड. अब डिसोल्यूशन कैसे होता है, जब वो सोल ट्रेडर जिसका अकेले का बिजनेस है वो मर जाता है, वो मरने के बाद ही उसका अकेले का बिजनेस भी चला जाता है. पार्टनरशिप फर्म में क्या होता है, पार्टनरशिप फर्म इज डिसॉल्व ड्यू टू रिटायरमेंट, डेथ ऑफ द पार्टनर और एग्रीमेंट बिटवीन द पार्टनर. पार्टनरशिप कब डिसॉल्व होती है, जब कोई पार्टनर रिटायर होता है या किसी पार्टनर की डेथ होती है तब. एंड इन जॉइंट स्टॉक कंपनी, जॉइंट स्टॉक कंपनी इज डिसॉल्व एज पर द कंपनीज एक्ट और कोर्ट ऑर्डर. कोऑपरेटिव सोसाइटी इज डिसॉल्व बाय द ऑर्डर ऑफ द रजिस्ट्रार एंड कमिश्नर ऑफ कोऑपरेटिव. कोऑपरेटिव सोसाइटी कब डिसॉल्व होती है, बाय द ऑर्डर ऑफ द रजिस्ट्रार एंड कमिश्नर ऑफ द कोऑपरेटिव. सो वी हैव फिनिश्ड आवर टॉपिक हियर टुडे. इन नेक्स्ट लेक्चर विल बी स्टार्टिंग विद द न्यू चैप्टर, दैट इज अवर थर्ड चैप्टर. इफ यू हैव एनी डाउट यू कैन मेल मी ऑन माई मेल आई डी इज rasika.pagaria@aram.edu.in, दैट इज rasika.pagaria@aram.edu.in. थैंक यू.